नमस्कार दोस्तों, ने फ्रेश कमाल के वीडियो के साथ आपसे यह स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल रिजनल फर्स्टपोस्ट में। दोस्तों, आपको फ़ोन में नए यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन लगाना पसंद है और आप फ़ोन में ऐसा रिंगटोन लगाना चाहते हो जो किसी और के फ़ोन में वो रिंगटोन सेट ना हो। मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे ही रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन में आपको यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन मिलेंगे और यकीन मानिए, जब आप उस रिंगटोन एप्लीकेशन से रिंगटोन फ़ोन में सेट कर लोगे और आपके फ़ोन में आपके दोस्त, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड कोई भी कॉल करेंगे और आपके फ़ोन में वो रिंगटोन बजेगा, आपके आसपास जो भी होंगे वो आपके फ़ोन के रिंगटोन को सुन के जरूर से चौंक जाएंगे। 101% आप जो भी रिंगटोन फोन में लगाओगे वो किसी और के फोन में वो रिंगटोन सेट नहीं होगा। अगर आपको जानना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कहां से रिंगटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और कैसे रिंगटोन को फोन में सेट करना है, इसके लिए जरूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए। चलिए हम वीडियो को फटाफट से शुरू करते हैं मुस्कुराते हुए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, जरूर से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन के ऊपर दबा के इसे ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट लिखिए, बेस्ट रिंगटोन। दोस्तों, यहाँ पर ये छोटा सा कमेंट लिख कर इसे जरूर से सेंड कर देना। दोस्तों, फोन में लेटेस्ट यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और आप मेरे लिंक से एप्लीकेशन को डाउनलोड करना ताकि आप सही एप्लीकेशन डाउनलोड कर सको। फिर स्टार्ट के ऊपर क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर रिंगटोन ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए आपको बहुत सारे कैटेगरीज देखने को मिलेगा। मोस्ट पॉपुलर 2020 एल्बम बॉलीवुड रिंगटोन्स आपको मिल जाएंगे, गॉड रिंगटोन्स, इंग्लिश रिंगटोन आपको मिलेगा यहाँ पर। उसके अलावा यहाँ पर देखिए जो मेरा फेवरेट कैटेगरी है वो है WWE, यहाँ पर WWE रिंगटोन्स भी आपको मिलेंगे। उसके अलावा यहाँ पर देखिए फनी, कलेक्शन, थीम, इंस्ट्रूमेंटल, गणेश, हॉरर। तो यहाँ पर आपको डिफरेंट कैटेगरी से रिंगटोन सिलेक्ट करने के लिए ऑप्शंस मिलेंगे। बस यहाँ पर कैटेगरी सिलेक्ट कीजिए और यहाँ पर मैं WWE सिलेक्ट करूँगा। फिर उस कैटेगरी अंदर बहुत सारे आपको रिंगटोन्स मिलेंगे, तो यहाँ से ये ऐड क्लोज कीजिए और ये देखिए बहुत सारे रिंगटोन्स हैं और यहाँ पर क्लिक करके ये रिंगटोन आप प्ले करके सुन सकती हो। पर मैं आपको किसी भी कैटेगरी से कोई भी रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता, चैनल पे कॉपीराइट इशू हो जाएगा। जो भी रिंगटोन आपको अच्छा लगे और उसे फ़ोन में सेट करने के लिए 3 डॉट के ऊपर क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर सेट एज ए रिंगटोन के ऊपर क्लिक करके इसे आप फ़ोन रिंगटोन में सेट कर सकती हो, नोटिफिकेशन में सेट कर सकती हो, अलार्म में सेट कर सकती हो और एज ए कॉलर ट्यून आप ये सेट कर पाओगे। जियो, एयरटेल, वोडाफोन जो भी सिम आप यूज़ करते हो उसे आप एज ए कॉलर ट्यून भी सेट कर सकते हो। उसके अलावा दोस्तों, ये एप्लीकेशन से आप नेम रिंगटोन भी बना सकती हो, अपने नाम का रिंगटोन भी बना सकती हो। इसके लिए आपको यहाँ पर होम में आना है और ये नेम रिंगटोन ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिए, फिर यहाँ पर ये कमांड सिलेक्ट कीजिए जो भी आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। ये सिलेक्ट करने के बाद एंटर नेम हियर यहाँ पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आपका जो भी नाम है, जिस भी नाम से आप रिंगटोन बनाना चाहते हो यहाँ पर वो नाम लिखिए। नाम लिखने के बाद यहाँ पर ये कमांड सिलेक्ट कीजिए जो भी आपको यहाँ पर सेट करना हो। फिर यहाँ पर मैं आपको एक बार इसे प्ले करके सुना देता हूँ। तो दोस्तों, यहाँ पर जैसा कि यहाँ पर आपने सुना, इस तरीके से अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हो। फिर यहाँ पर ये सेव ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिए, सेट एज ए रिंगटोन यहाँ पर क्लिक करके ये रिंगटोन आप अपने नाम का रिंगटोन फोन में सेट कर पाओगे। मैं आशा करता हूँ आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।